वैसे तो आपने हजारों प्रजाति के पक्षियों के बारे में सुना और देखा भी होगा, पर शायद आप इस बड़ी पक्षी को आज पहली बार देख रहे होंगे, जिसे फ्लाइंग मोनस्टर के नाम से भी जाना जाता है, जो कि दिखने में जिराफ के जैसे ही दिखते हैं। आमतौर पर इनकी लंबाई 18 फीट होती है और वहीं हम इनके विंग स्पैन की लंबाई की बात करें तो इनके विंग स्पैन की लंबाई भी लगभग 36 फीट होती है, जो कि इन्हें दुनिया के सबसे बड़ी पक्षियों में शुमार कर देती है। हालांकि इनका वजन 250 पाउंड से 300 पाउंड तक हो सकता है और इनकी बेहद खास बात यह है कि ये पक्षी 100 मील प्रति घंटे के हिसाब से 10,000 फीट की ऊंचाई तक उड़ सकते हैं, जो कि अन्य पक्षियों के लिए ऐसा कर पाना करीब करीब असंभव है। हालांकि फ्लाइंग मोनस्टर एक मांसाहारी पक्षी है, जो कि बड़े से बड़े जानवरों को भी अपना शिकार बना लेते हैं।